हेलो फ्रेंड्स। टाइपराइटर का आविष्कार किसने और कब किया था? टाइपराइटर का आविष्कार सन 1868 में अमेरिका के क्रिस्टोफर लेथम सोल्स ने किया था। टाइपराइटर का उपयोग पेपर पर टाइप करने के लिए किया जाता है। भारत में टाइपराइटर कब आया? भारत में टाइपराइटर का निर्माण 1955 में हुआ था और इसको बनाने का विचार नवल गोदरेज द्वारा दिया गया था। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को कर देना सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर और बेल आइकन की घंटी जरूर दबा देना। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।